वेलकम टू मिशिका क्लासेस। लेट्स चेक अवर जीके पार्ट नंबर थ्री। चलो अपने जीके को थोड़ा सा अपडेट करते हैं। आज हमारी पार्ट नंबर थ्री की क्लास है। कुछ और इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस जीके के बारे में जानते हैं, कितनी हमारी जीके अपडेटेड है। इफ यू लाइक द वीडियो प्लीज लाइक इट, शेयर इट एंड सब्सक्राइब माई चैनल। फर्स्ट इज नेम द लीफ विच इज ऑफ द फ्लैग ऑफ कैनेडा। कैनेडा के फ्लैग पे एक लीफ है, ये सबको पता है। आपको बस उस लीफ का नाम बताना है जो कैनेडा के फ्लैग के ऊपर है। What is the name of that leaf? The name of that leaf is the maple leaf. Leaf maple jo hai wo kis pe hai, wo flag of Canada pe hai. Ye kiska, iska matlab kya hai? It represents the Canadians that from the since 1970 se hai, and it is featured on the arms on the flag of the Canada, and also on the armed forces pe bhi hai. ये वहाँ के सिंबल्स को रिकॉग्नाइज करती है, कैनेडियंस के सिंबल्स को, कैनेडियंस के आइडेंटिटी को रिकॉग्नाइज करती है। बेसिकली मैपल्स वहाँ पर बहुत ज्यादा पाए जाते हैं, तो उन्हीं के सिंबल को रिकॉग्नाइज करती है ये मैपल लीव, और ये फ्रॉम 19th सेंचुरी उनके फ्लैग पे है। नेम द फर्स्ट लेटिन अमेरिकन सिटी विच होस्ट द ओलंपिक्स। सबसे पहली लेटिन अमेरिकन सिटी कौन सी थी जिसने ओलंपिक्स को होल्ड किया था? The first Latin American city which hosts the Olympics is Mexico City. क्या नाम है उसका? Mexico City. And it host 1968 Summer Olympics. 1968 में Summer Olympics इसने host किए थे from 12 to 27th October. और ये कब तक चले थे? 12 से 27 October तक चले थे ये Summer Olympics 1968 में. Mexico City, Mexico ने इसको host किया था. And there was the officially 19th Olympiad. 19th Olympiad था ये. Name the national sports of Canada. Canada के national sports कौन से हैं? Canada के जो national sports हैं, वो according to the seasons हैं. Okay. In winter it is ice hockey, and in summer that is a lacrosse. Lacrosse in summers and ice hockey in the winters. Name the music which originated in Jamaica. Jamaica में जो कौन सा music originate हुआ है, उस music का name क्या है? क्या नाम है उस music का जो Jamaica में originate हुआ है? The music was originated in 1960s. 1960s में originate हुआ था by the Dominant Music. Dominant Music ने इसको launch किया था, and the name of the music is Raggia. Raggia था उस music का name. And it is very very popular in Britain. Britain में बहुत ज़्यादा popular है, including Britain, United States and Africa is also is very very popular for this kind of rakia. Rakia के लिए सिर्फ Britain ही नहीं, United States of Africa में भी ये बहुत ज़्यादा popular है. Name the largest state in USA. USA की सबसे बड़ी state कौन सी? Which is the largest state in USA? That is Alaska. Alaska is the largest state in USA, and it is the 49th state, spans approximately of 586,000 square miles of land. जो total land है वो कितनी है? 586,000 square miles है, and it is the second largest state in the nation also. पूरी nation के अंदर अगर हम बात करें तो ये second largest state आती है. Name the former capital of Odisha. Former capital कौन सी है Odisha की? That is Cuttack. Cuttack is the former capital of Odisha, and it is the second largest city of the Odisha. Cuttack जो है वो former capital भी है Odisha की और second largest city भी है Odisha की. Name the unique internal shell marine animal. Unique internal shell marine animal कौन सी है? That is Ram's horn squid. Ram's horn squid is the unique internal shell marine animal. This animal lives from approximately of 1000 to 5700 feet height. जो basically जो animals हैं कितने से कितने height तक रहते हैं? 1000 से 5700 feet तक height पे रहते हैं in tropical regions and subtropical waters में. What is the skin called which is used under the fingernails? Fingernails के नीचे जो skin पाए जाते हैं, skin का name क्या है? The name of that skin was the hyponychium. Hyponychium is the
इज द स्किन विच इज लाई अंडर द फिंगरनेल्स, फिंगरनेल्स के नीचे होती है. एंड इफ द दिस स्किन इज ओवरग्रोन, अगर स्किन ओवरग्रो कर जाए, इट इज वेरी वेरी डिफिकल्ट टू कट इट, तो ये बहुत मुश्किल हो जाती है इसको काटना. फॉर दिस वॉट वी हैव टू डू, वी हैव टू डू मैनिक्योर्स एंड यूज द एक्रेलिक नेल्स, देन इट बिकम्स अ हार्डर. ये क्यों ग्रो करती है? जो लोग बहुत ज्यादा ही जेल मैनिक्योर्स करवाते हैं या एक्रेलिक नेल पेंट लगाते हैं या अपने नेल्स को बाइट करते हैं, उनकी बेसिकली जो इन स्किन है ये बहुत ज्यादा ही क्या हो जाती है, थिकन हो जाती है, मोटी हो जाती है. बीच रिवर इज लाई नियर द अजंता केव्स. अजंता केव्स के पास कौन सी रिवर लाई करती है? द रिवर वघोरा. वघोरा रिवर लाइज नियर द अजंता केव्स. वघोरा रिवर जो है वो लाई करती है अजंता केव्स के. वघोरा रिवर एंड इट वॉज इन द औरंगाबाद इन महाराष्ट्र. जो अजंता केव्स है वो कहाँ पर है? औरंगाबाद इन महाराष्ट्र में. इट वॉज इन द शहाद्री रेंजेस. शहाद्री रेंजेस में आते हैं, वेस्टर्न घाट से बेसिकली ये रिवर पड़ती है. वेर इज एलोरा केव्स लोकेटेड? एलोरा केव्स कहाँ पर लोकेट है, कहाँ पर है एलोरा केव्स? इट वॉज इन द औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र एंड इट इज फ्रॉम द पीरियड ऑफ 6th सेंचुरी. 6th सेंचुरी से जो ये वहां पर है और ये औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में ये लाइक करते हैं. दैट्स ऑल फॉर द टुडेज क्लास. टू लर्न एंड डाउट यू कैन कमेंट.